दोस्तों ये लंबो आदमी इस बौने आदमी का आगे और पीछे से माप लेता है और फटाफट जाकर एक गड्ढा खोदने लगता है। जैसे ही गड्ढा खोदने के बाद इसको नींद से फिर से उठाता है और इसकी चौड़ाई माप लेता है। फिर से एक गड्ढे के पास जाता है और उसको अच्छी तरह से कोरने लगता है। कोरने के बाद ये लड़का एक टेबल और एक प्लाई को लाता है और प्लाई के ऊपर गड्ढे को रख देता है और उसके ऊपर अच्छी तरह से मिट्टी डालने लगता है। मिट्टी डालने के बाद उसके ऊपर एक न्यू जूते भी रख देता है और एक जगह जाकर फटाफट छुप जाता है। तभी ये बौना आदमी उसकी तरफ आने लगता है और जूते देखकर इसके मन में लालच आ जाता है और ये जूते की तरफ जा ही रहा होता है। पर इस बौने आदमी के साथ इतना बुरा होने वाला है गाइस, उससे देखने से पहले एक बॉय हो तो वीडियो को लाइक करो, अगर एक गर्ल हो तो हैशटैग गर्ल कमेंट करो। आज देखते हैं लाइक ज्यादा आते हैं या कमेंट, और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब भी। ये बौना गड्ढे में गिर जाता है और बहुत ही जोरों जोरों से रोने लगता है। तभी ये लंबू